Hi guys, you're watching JT Jones. Don't forget to click on the red subscribe button and by the way, click on the bell icon so that you receive daily notifications. हाय दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम करने वाले हैं इस बॉश के डिशवॉशर का एक ओवरव्यू, यानी इसके फंक्शन समझाने वाला हूँ, ये बताने वाला हूँ कि कैसा काम करता है, इसके सारे सेटअप गाइड आपको देने वाला हूँ और एक ओवरव्यू देने वाला हूँ इस डिशवॉशर का। तो बिना किसी देरी के यार आप इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूँ। सबसे पहले शुरू करते हैं इस डिशवॉशर के मॉडल नंबर से। इसका मॉडल नंबर है SMS66G101L। आप देख सकते हैं कि इसका मॉडल नंबर यहाँ पे मेंशन्ड है और ये मेरे को पड़ा था 30,999 रुपीज़ का। तो आप देख सकते हैं कि इसका प्राइस भी यहाँ पे कोटेड है और ये मेरे को पड़ा था 30,999 का। और अमेजोन से ही लोग आए थे इसे डिलीवर करने के लिए और डिलीवर होने के बाद इंस्टॉलेशन भी उन्हीं की तरफ से हुआ था, यानी उन्होंने इंजीनियर भेजा था, बॉश की तरफ से इंजीनियर आए थे और उन्होंने सारे इंस्टॉलेशन में हमारी मदद की थी। उन्होंने खुद सब कुछ इंस्टॉल किया और काफ़ी मदद की थी हमारी। उन्होंने एक लाइव डेमो भी दिया था सबसे पहले, तो काफ़ी अच्छी बात लगी हमारी ये बॉश की तरफ से। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके आउटडोर ओवरव्यू के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके कंट्रोल पैनल के बारे में। यहाँ पे कंट्रोल पैनल दिया गया है, काफ़ी वेल लेड आउट है और काफ़ी गैप दे रखा है, मतलब काफ़ी बटन्स पे टैक्टाइल क्लिकी है, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि मशी बटन्स है। बटन्स काफ़ी अच्छा दिया गया है। और अब बात करते हैं कि इसके पीछे की तरफ हमें क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले देखने को मिलता है हमें दो पाइप्स, एक का नाम है इनलेट पाइप और दूसरे का नाम है आउटलेट पाइप। इनलेट पाइप हमें कुछ ऐसा इस प्रकार का देखने को मिलता है, जहाँ पर एक फिल्टर दिया गया है हमें, ताकि पानी जो आए यहाँ से, ये जो इनलेट पाइप है यहाँ से जो भी पानी आए वो एक बार फिल्टर होके आए और ये जाए डिशवॉशर के अंदर। और अब हम देखने को मिलता है यहाँ पर आउटलेट पाइप। आउटलेट पाइप डिशवॉशर से बाहर निकलता है और अभी फ़िलहाल ये बाथरूम के अंदर जा रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि जो गंदा पानी है, जो भी गंदा पानी है वगैरह वगैरह, तो ये सब यहाँ पर निकल के आता है और बाहर की तरफ चले जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि इस डिशवॉशर के फंक्शंस के बारे में। सबसे पहले मैं आपको खोलना सिखाता हूँ इसे। खोलना कैसा है, यहाँ पे एक थंब रखना है, यहाँ पे 4 उंगलियाँ रखना है और एक पुश में खुल जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सारा फंक्शंस दिया गया है, मेंशन्ड है, डिटेल में समझा दिया गया है, सारी बटन्स का मीनिंग और सारी बटन्स का वैल्यू, फंक्शन, सब कुछ यहाँ पर डिटेल में मेंशन किया गया है। तो इसे मैं नीचे रखता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने बर्तन पहले से अरेंज कर रखा है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें 2 रोज है, एक है अपर रो हो गया और एक ही ये रो हो गया डाउन वाली रो। तो मैंने दोनों में ही बर्तन अरेंज कर रखा है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ एक वॉश के बाद कि कैसा कैसा काम कर रहा है। तो सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ इसके बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे कि यहाँ पे क्या डलता है। यहाँ पे डलता है रिंस एड। आप देख सकते हैं कि इस वाली बॉटल में आता है फॉर्च्यून ब्रांड का, हमारे पास रिंस एड है, तो ये डलता है इसके अंदर और ये मेरे हिसाब से लगभग 20 वॉश तक एक बार में काम कर लेता है। और ये 500 ml हमें कॉस्ट करता है, मैं एक बार देख के प्राइस दे के बता देता हूँ, 150 रुपीज़ फॉर 500 ml। और मेरे हिसाब से ये एक बार इतना यूज़ हुआ था एक बार में, और अभी तक 20 वॉश हुए नहीं, पर ये 20 वॉश तक चले जाता है। और जैसे हमारे रिंस एड ख़त्म होगा, हमें यहाँ पर जैसा रिफिल रिंस एड, इस बटन पे एक LED देखने को मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे हमें भरते हैं डिटर्जेंट। यहाँ पे हम डिटर्जेंट भरते हैं, वो भी फॉर्च्यून ब्रांड का ही है। आप देख सकते हैं कि डिटर्जेंट है, डिशवॉशर डिटर्जेंट यहाँ पे मेंशन्ड है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेंशन्ड है। तो इसे हमें भरना है, यहाँ पर 2 टेबलस्पून भरना है इसके अंदर। तो ये भी भरने के बाद हमें ऐसा ऑफ कर देना है और उसे वापस खोलने के लिए इस बटन को यूज़ करना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 2 स्पून डिशवॉशर डिटर्जेंट डाल सकते हैं या आप ये वाला सोप डाल सकते हैं। ये आपको खरीदने को मिलेगा, लगभग 200 पैकेट आपको मिलेगा, 1000 रुपये का कुछ इसका वैल्यू है। अमेज़ॉन में मेंशन है, आप देख सकते हैं। मैं इसका लिंक भी दे दूँगा डाउन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो आपको एक पैकेट खोलना है और एक पैकेट अंदर डाल देना है। तो ये भी एज सिंपल एज दैट है, बहुत सिंपल काम है। तो ये हम रख देते हैं साइड में। अब देखते हैं कि डिशवॉशर सॉल्ट कैसा भरा जाता है। डिशवॉशर सॉल्ट भरने के लिए आपको ये वाला कंपार्टमेंट खोलना है, ये वाला कंपार्टमेंट खोलना है। ये अभी फ़िलहाल मैं इसे खोल नहीं रहा, नहीं खुल गया। और आप देख सकते हैं कि अंदर डिशवॉशर सॉल्ट थोड़ा सा रह भी रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो इसके अंदर आपको भरना है ये वाला सॉल्ट। यहाँ पे लिखा गया है फॉर्च्यून का डिशवॉशर सॉल्ट। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया है फॉर्च्यून का ब्रांड का ही डिशवॉशर सॉल्ट भी हमें देखने को मिलता है।
तो इसे हमें पूरा पैकेट भर देना है। ये आता है 100 रुपये का, इसका प्राइस है 100 रुपये। आप देख सकते हैं कि प्राइस भी लिखा गया, मेंशन्ड है। इसका प्राइस है 100 रुपये और आपको ये भर देना है इसके अंदर, फुल्ली भर देना है, एक बार में पूरा भर देना है इसके अंदर। इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक क्लीनिंग मैश दिया गया है, आप इसे भी खोल सकते हैं ऐसा, और ये कुछ ऐसा निकलता है। और ये क्लीनिंग मैश है आपको, ताकि आप क्लीन कर पाएँ जब भी आपको मन करे कि डिशवॉशर क्लीन करने का आज मन है जबकि डिशवॉशर का फंक्शन है डिश को क्लीन करने का, पर कभी कभी आपका मन करे कि डिशवॉशर को ही क्लीन करते हैं, तो आपको ये निकालना है और इसका जो फिल्टर्स दिया गया है इसे क्लीन करना है अच्छी तरीके से। और इसे वापस मैं लगा देता हूँ, लगा के लॉक कर दिया। अब ये हो गया लॉक। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2 फैन टाइप है, इसी में से पानी का जेट निकलता है, यानी गर्म पानी का जेट निकलता है इसी के अंदर से, और ये खोलने में मतलब काम करता है अच्छी तरीके से। और अब इस बर्तन को मैं अंदर रख देता हूँ, और बर्तन को अंदर रखने के बाद हमें एक बार इस फ़ैन को रोटेट करके देखना पड़ता है कि ये फ़ैन रोटेट हो रहा है कि नहीं। और आप देख सकते हैं कि अच्छी तरीके से रोटेट हो रहा है, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। और ऊपर की तरफ मैं दिखा देता हूँ क्या क्या है। ऊपर की तरफ भी बर्तन का अरेंजमेंट दिया गया है अच्छे तरीके से। और ये काफ़ी इंजीनियरिंग मार्वल लगा मेरे को, क्योंकि यार इतनी सी जगह पे इतनी सारी बर्तन हम रख सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे तरीके से वेल इंजीनियर्ड प्रोडक्ट है, ये मैं बताना चाहूँगा। बाकी यहाँ पर स्पून्स का, कटलरी का कंपार्टमेंट दिया गया है, तो आप इसे बंद भी कर सकते हैं। अगर आप पे स्पून्स वगैरह नहीं है तो आप इसे बंद भी कर सकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। और इसके बाद आपको एक और कंपार्टमेंट देखने को मिलता है जिसका नाम है कटलरी कंपार्टमेंट। इसमें आपको स्पून्स रखना है, नाइफ्स रखना है वगैरह वगैरह, और रखने के बाद आपको इसे यही कहीं प्लेस कर देना है। पर मैं तो कहूँगा कि इसे साइड ही रख दो, क्योंकि यार ये मोस्टली जगह लेता है, और जगह लेने के बाद हमें बाकी बर्तन रखने के लिए जगह नहीं मिलता। तो मोस्टली मैं क्या करता हूँ, इसे बाहर ही रख देता हूँ, इसे तो मैं बाहर ही रख देता हूँ। अब इसे साइड में रख लेते हैं। और इस आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी एक फ़ैन दिया गया है जो यहाँ से जेट स्प्रे मारता है। तो टोटल हमें 2 फैन देखने को मिला जहाँ से पानी निकलता है और गर्म पानी से ये वॉश होता है। तो अब हो गया इसके फंक्शंस। अब हम बात करते हैं कि इसे ऑन कैसा करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इस कंपार्टमेंट के बारे में। इस कंपार्टमेंट के बारे में आपको मैं समझा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 3 बटन्स हैं। सबसे पहले का नाम है इंटेंसिव कढ़ाई, दूसरे का नाम है एक्सप्रेस स्पार्कल, तीसरे का नाम है ऑटो, चौथे का नाम है इको, 5वें का नाम है क्विक और छठे का नाम है प्री रिंस। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबके बारे में डिटेल में समझा दिया गया है। जैसे इंटेंसिव कढ़ाई 70 डिग्री पे वॉश होगा, एक्स्ट्रा पावरफुल फॉर हेवीली सॉइल्ड, यानी ज़्यादा गंदा बर्तन के लिए है। और यहाँ पर एक्सप्रेस स्पार्कल के बारे में भी बताया गया है कि 65 डिग्री पे वॉश करेगा, और ऑटो 45 to 55 डिग्री के बीच में वॉश करेगा। मैं मोस्टली ऑटो प्रेफर करता हूँ, क्योंकि ऑटो क्या करता है ना, अपने आप देख लेता है कि बर्तन हमारा कैसा है और इस प्रकार आपको काम करने में मदद करता है। उसके बाद है इको मोड जो 50 डिग्री पे काम करेगा। उसके बाद आता है क्विक मोड जो 45 डिग्रीज पे काम करेगा। उसके बाद आता है प्री रिंस। तो सब कुछ आपको डिटेल में यहाँ पर लिख दिया गया है, तो आप इसे भी देखकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्या करता हूँ, डिटर्जेंट अंदर भर के दिखाता हूँ। जैसे हम इसे ऑन करने वाले हैं तो डिटर्जेंट इसके अंदर भरते हैं, जो मैंने दिखाया था फॉर्च्यून ब्रांड का डिटर्जेंट है, डिशवॉशर डिटर्जेंट। और मैं यहाँ से एक स्पून ले लेता हूँ। ये मैं आपको एक हैक सिखाना चाहूँगा। स्पून ले लेता हूँ और यहाँ से मैं 2 चम्मच भर के दिखाऊंगा। आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें से एक गोला भी डाल सकते हैं, पर मैं आपको डिटर्जेंट यूज़ करके दिखाऊंगा। 2 टेबल स्पून भरना है आपको अंदर। ये हो गया 1 टेबल स्पून। ये हो गया 2 टेबल स्पून। उसके बाद और इसे रख देते हैं और इसे आपको करना है बंद। ऐसा बंद क्यों नहीं हो रहा, आपको देखना है कि अच्छी तरीके से अंदर सेट है कि नहीं, वरना बंद होने में प्रॉब्लम करेगा। ये हो गया बंद। और इसे क्या करना है, अभी आपको इसे अच्छे से पुश करके इसे कर देना है ऑफ। उसके बाद मैं दिखाता हूँ कि इसे ऑन कैसे करते हैं। इसे ऑन करने के लिए आपको ये वाला बटन दबाना है। जैसे ये वाला बटन दबाएंगे आपको ये ऑप्शंस दिख जाएगा ऑन होते हुए। आपको आज मैं करके दिखाऊंगा इंटेंसिव कढ़ाई, तो इंटेंसिव कढ़ाई पे एक बार प्रेस करना है और उसके बाद एक्सप्रेस ड्राइव को एक बार प्रेस कर देना है और उसके बाद स्टार्ट वाले बटन पे दबा देना है। तो जैसे स्टार्ट वाले बटन पे दबा देंगे आप, ये स्टार्ट होना शुरू हो चुका है। तो 1 hour 45 minutes के बाद मैं आपको मिलता हूँ
और आपको खोल के दिखाऊंगा कि अंदर कैसा काम करता है। और इसका एक अच्छी बात मुझे ये लगा कि जैसे ये मशीन चल रहा है उस टाइम पे भी आप इसे खोल के देख सकते हैं कि भाई अंदर काम कैसे हो रहा है वगैरह वगैरह। तो सारा हमने मशीन के अंदर सारा मसाला डाल दिया है, बर्तन भी रख दिया है। तो 1 आवर 45 मिनट्स के बाद मिलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि अंदर कैसा चमका दिया गया है। तो मिलते हैं 1 आवर 45 मिनट्स के बाद। तो दोस्तों अब हो चुका है 1 आवर 45 मिनट्स, यानी इसका वॉशिंग खत्म हो चुका होगा। तो अब हम इसे खोलते हैं और देखते हैं कि वॉशिंग कैसा हुआ है। तो सबसे पहले मैंने खोलने का स्टेप बताया था, थंब एक यहाँ पर रख के एक छोटा सा पुश और ये खुल गया। ये सब नीचे स्लाइड कर लेते हैं और बर्तन एक एक करके देखते हैं कि कैसा वॉश हुआ है। सबसे पहले ये वाला बर्तन आप देख सकते हैं कि शाइन कैसा मार रहा है, बिल्कुल ही मतलब ऐसा लग रहा है कि न्यू बर्तन है। और ये वाला बर्तन देख सकते हैं। और ये जो डिश वॉशर है ये बिल्कुल ये जो ग्लास वैराइटीज़ है और एल्यूमिनियम है, मेटल का हो गया बर्तन, इन सबको बहुत अच्छी तरीके से वॉश कर लेता है। और स्पून को देख सकते हैं, स्पून भी काफ़ी नए लग रहा है। और ये देखो यार, ये तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि अभी अभी ख़रीद के आया हूँ। तो इतना अच्छा तरीके से ये डिश वॉशर वॉश करता है इन सब चीज़ों को। तो नीचे भी मैं दिखा देता हूँ, नीचे काफ़ी बड़े बर्तन रखे थे मैंने, नीचे दिखा देता हूँ। ये देखिए, ऐसा लग रहा है कि मतलब यार बहुत ही मेहनत से किसी ने वॉश किया हो। तो वॉशिंग के मामले में कोई परेशानी नहीं लगी मेरे को। और एक और बात बता देना चाहूँगा मैं आप सभी को कि इसमें आप प्लास्टिक के बर्तन यूज़ कर सकते हैं, पर प्लास्टिक के बर्तन यूज़ करने के लिए प्लास्टिक थोड़ी हाई क्वालिटी की होनी चाहिए। लो क्वालिटी प्लास्टिक यूज़ करोगे तो उसमें वाइटिश लेयर सा फॉर्म हो रहा है। तो ये बात नोटिस करने वाली बात है। बाकी तो यार बाकी बहुत अच्छी बात है। डिश वॉशर का रिव्यू तो मैं बताना चाहूँगा कि काफ़ी अच्छी तरीके से वॉश कर लेता है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। 30,000 के लिए वर्थ इट है, 30,199 के लिए पक्का वर्थ इट है। वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है ये, तो आप इसे खरीद सकते हैं बिना किसी टेंशन के। और दोस्तों इसके साथ आपको एक कवर भी मिल जाता है, या आपको एक्स्ट्रा खरीदना पड़ता है इस कवर को। मैं कवर को लगा के दिखाता हूँ। ये कवर आप सेफ्टी के लिए लगा सकते हैं आपके डिश वॉशर के ऊपर। ये बॉश के जो इंजीनियर आए थे उस दिन, जिन्होंने इसे फिट किया था, उन्होंने ही दिया था हमें। खरीदना पड़ा था एक्स्ट्रा, मेरे हिसाब से 500 रुपये कुछ का था, 500 या 600 रुपये कुछ का था, मेरे को सही से पता नहीं। पर ये जो मिला था ये मैंने बता दिया आप सभी को। ये डिश वॉशर के जो इंजीनियर आए थे उन्होंने ही दिया था। तो बाकी डिश कवर के साथ ये कुछ ऐसा दिखता है देखने में। और बस दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करे बिना कहीं मत जाना यार, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसे इनोवेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ, इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। और आज तो मैंने डिश वॉशर पर ही वीडियो बना दिया है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको एक और वीडियो के साथ मिलता हूँ। तब तक के लिए मैं जोन्स आप सभी से विदा लेता हूँ।